अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आई होप यू ऑल आर गुड। हाँ जी, तो माय यूट्यूब फैमिली कैसे हैं आप सब लोग। तो आज मैंने आप लोगों के लिए एक डिफरेंट वीडियो लेकर आई हूँ। यहाँ पे जी था फायरवर्क, तो मैंने कहा क्यों ना आप लोगों के साथ भी शेयर कीजिए ये छोटी छोटी हमारी जो खुशियाँ होती हैं। तो बस ये हम लोग थोड़ा सा बाहर गए थे, कुछ चीज़ें लेनी थी, तो वापसी पे मैंने ये देखा लोग आ रहे हैं, कुछ लोग आ रहे हैं, कुछ लोग जा रहे हैं। तो अभी फायरवर्क स्टार्ट होने वाला था, तो बस मैंने कहा वीडियो अभी से स्टार्ट कर लूँ यहीं से। तो ये देखिए मैं आपको ट्रीज़ भी दिखा रही हूँ। पता नहीं क्यों मुझे ये जब विंटर आता है ना, तो ये कलरफुल जब जो हमारे ट्रीज़ हो जाते हैं ना, मुझे अजीब सी ना वाइब्स आती है इनसे। तो ये देखिए जी कुछ लोग जा रहे हैं और कुछ लोग आ रहे हैं। एक्चुअली यहाँ पर ना उन्होंने बच्चों के लिए अंदर काफ़ी तरह के ना अंदर झूले थे, छोटे छोटे बच्चों के लिए भी, जो टीनेज बच्चे हैं या जो ज़्यादा छोटे बच्चे हैं उनके लिए। लेकिन बस हम लोगों से ये एक मिस्टेक हुई कि हमें पता ही नहीं था कि यह हमारे घर, बिल्कुल भी आइडिया नहीं था हमें कि मतलब आज की डेट पे ना उन्होंने ये एक फेस्टिवल सेलिब्रेट करना है अपना यहाँ पर। फायरवर्क का तो पता था लेकिन ये नहीं था पता। लास्ट ईयर भी था लेकिन इतना नहीं था इस बार श्योर कि इस ईयर भी करेंगे कि नहीं। तो ये हम लोग बाहर निकले तो बस बच्चे तंग करने लग गए कि हमें अंदर लेकर चले, लेकिन मसला ये हो गया कि हमारे पास टिकट ही नहीं थी। फिर हम लोगों ने उनसे पूछा कि इसकी टिकट कैसे बाय करनी है, तो उन्होंने कहा कि ऐप पे जाके आप ऑनलाइन बुकिंग करवा दें तो मे बी आप लोगों को ईमेल आ जाए। लेकिन हम लोगों ने बुकिंग तो करवा दी, हम लोगों को ईमेल नहीं आई। तो बच्चे फिर रो के उनको हम वापस ले आए। तो ये देखिए जी मैं आप लोगों को, मैंने कहा चलें यहीं से दिखा दो थोड़ी सी वीडियो। देखे ना बच्चों के लिए ट्रेन्स थी, कुछ तरह तरह के ना उन्होंने इधर झूले की मतलब अरेंजमेंट की हुई थी कि बच्चे सब इंजॉय करें। तो ये बच्चों को चुप कराने के लिए हम लोगों ने इनको कहा कि आओ एक राउंड लगा आते हैं बाहर। तो ये देखिए जी फायरवर्क स्टार्ट हो गया था। तो अब आप लोग इंजॉय करें और फिर आपसे बाद में बात करते हैं। बस फायरवर्क स्टार्ट होने में थोड़ा ही टाइम था, तो इन्होंने रास्ता भी बिल्कुल ब्लॉक कर दिया कि कोई यहाँ पर आके गाड़ी पार्क ना करें, ताकि जो आने वाले लोग हैं उनको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो मुझे तो ना सम टाइम इनको देख के हैरत होती है कि हम लोग सर्दी से हमारे होते हैं और ये देखें अपने बच्चों, छोटे छोटे बच्चों को लेकर आते हैं और फुल एंजॉय करवाते हैं। तो बस ये फायरवर्क स्टार्ट होने वाला था और उन्होंने गेट क्लोज़ कर दिया था क्योंकि वो कुछ छोटे बच्चे थे तो वो कहीं डर ना जाए आवाज़ से। तो बस आप लोग अब इंजॉय करें। ऊपर देखो, ऊपर ऊपर देखो, ऊपर।
ये हमारी दसी है। फ्लैश ऑफ तो ये देखिए जी फायरवर्क हो रहा था, तो मैंने कहा क्यों ना आपको बाहर से भी थोड़ा दिखाएं। ये देखिए लोग कैसे एंजॉय कर रहे हैं खड़े होके। तो अभी ना उन्होंने एंड पे बस एक दफ़ा ज़्यादा करेंगे, तो उसके बाद सब ने वही सीन है मेरे हाथ से रिकॉर्ड करना है। तो चलिए ये देखिए। सारे सारे वीडियो बन रही है, वीडियो बन रही है। मेरी बैटरी तो हो गई। देखा मैंने ये वाला लेना था।
हाँ जी, तो शो हुआ ख़त्म। तो मैंने कहा अब आप लोगों को दिखा दें कि देखें सारे लोग बच्चों को लेके वापस जा रहे हैं। इन लोगों की बस ये छोटी छोटी खुशियाँ हैं। तो इनके अब बैक टू बैक ये सारे फेस्टिवल आते रहेंगे, जैसे कि पहले इनका हेलोवीन आया, फिर इनका ये बोनफायर आया, अब इनका क्रिसमस आएगा और फिर आएगा जी इनका हैप्पी न्यू ईयर। फिर ये सारे वापस नॉर्मल हो जाएंगे। तो जैसे हमारे फेस्टिवल होते हैं, इन लोगों के ये फेस्टिवल है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। ठीक है जी, मैं आऊँगी एक और नई वीडियो के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ठीक है, ओके जी, अल्लाह हाफिज़। Say if you want, I'm going to say, well, you can